أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. صدق الله العظيم. آٹھویں پارے میں سورہ اعراف کی ابتدائی 10 آیتیں تلاوت کی گئیں. سورہ اعراف مکی ہے، اس میں 206 آیتیں اور 24 رکوع ہیں. الف لام میم صاد، یہ ایک کتاب ہے جو آپ کے پاس اس لیے بھیجی گئی ہے کہ آپ اس کے ذریعے سے ڈرائیں. سو آپ کے دل میں اس سے بالکل تنگی نہ ہونا چاہیے، اور یہ نصیحت ہے ایمان والوں کے لیے. تم لوگ اس کا اتباع کرو جو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے آئی ہے، اور خدا تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسرے رفیقوں کا اتباع مت کرو. تم لوگ بہت ہی کم نصیحت مانتے ہو، اور بہت بستیوں کو ہم نے تباہ کر دیا اور ان پر ہمارا عذاب رات کے وقت پہنچا، یا ایسی حالت میں کہ وہ دوپہر کے وقت آرام میں تھے. سو جس وقت ان پر ہمارا عذاب آیا، اس وقت ان کے منہ سے بجز اس کے اور کوئی بات نہ نکلتی تھی کہ وہ واقعی ہم ظالم تھے. پھر ہم ان لوگوں سے ضرور پوچھیں گے جن کے پاس پیغمبر بھیجے گئے تھے، اور ہم پیغمبروں سے ضرور پوچھیں گے. پھر ہم چونکہ پوری خبر رکھتے ہیں ان کے روبرو بیان کر دیں گے، اور ہم کچھ بے خبر نہ تھے. اور اس روز وزن بھی واقع ہوگا، پھر جس شخص کا پلڑا بھاری ہوگا ایسے لوگ کامیاب ہوں گے، اور جس شخص کا پلڑا ہلکا ہوگا سو وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنا نقصان کر لیا بسبب اس کے کہ ہماری آیتوں کی حق تلفی کرتے تھے. اور بے شک ہم نے تم کو زمین پر رہنے کی جگہ دی، اور ہم نے تمہارے لیے اس میں سامان زندگی پیدا کیا. تم لوگ بہت ہی کم شکر کرتے ہو. سورہ اعراف کی ابتدائی 10 آیتیں، اس کی تلاوت اور ترجمانی آپ نے سماعت فرمائی. سورہ اعراف کے سلسلے میں
ابتدائی میں یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ یہ سورت مکی ہے، اور مکی سورتوں کا اسلوب یہ ہے کہ اس میں احکام نہیں ہیں بلکہ عقائد کے اوپر زیادہ زور دیا گیا ہے۔ عقائد میں تین باتیں سب سے زیادہ اہم ہیں، پہلی بات توحید کی، دوسری بات رسالت کی، اور تیسری بات آخرت کی۔ یہ تین اہم بنیادیں ہیں عقیدے کی، ان میں سے کسی چیز میں بھی کوئی کمی رہ جاتی ہے تو ایمان نامکمل رہ جاتا ہے، اس لیے اس پر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے کہ قرآن مجید کی جو 114 سورتیں ہیں، ان 114 سورتوں میں 78 سورتیں بلکہ 87 سورتیں وہ مکی ہیں، اور جو باقی 28 سورتیں ہیں وہ مدنی ہیں۔ 86 سورتیں مکی ہیں، 28 سورتیں مدنی ہیں، 86 + 28 = 114۔ تو سورتوں کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو زیادہ تر سورے مکے میں نازل ہوئے ہیں، اور ان سوروں میں ساری بحث ان تین بنیادی عقائد پر ہے۔ توحید، سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ کو ایک مانو، اللہ کے سوا کسی کو کسی درجے میں بھی اپنا معبود نہ سمجھو، کسی کو کسی بھی درجے میں، چھوٹے درجے میں بھی کوئی تمہارا معبود نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح سے رسالت کے سلسلے میں خاص طور سے تمام انبیاء پر تو ایمان لانا ہی لانا ہے، لیکن خاص طور پر نبی مکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس طرح ایمان لاؤ کہ یہ اللہ کے نبی اور رسول ہیں اور آخری نبی اور رسول ہیں، آپ کے بعد کوئی اور نبی نہیں ہے قیامت تک کے لیے۔ تو نبوت کے سلسلے میں خاص طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اثبات کرنا، ماننا، ایمان لانا، اتباع کرنا، ماننا بھی، مان کر خاموش نہیں بیٹھ جانا، ایمان لانا، تصدیق کرنا، اور ایمان لا کر تصدیق کر کر بھی خاموش نہیں بیٹھنا بلکہ اتباع کرنا، تب کہیں جا کر آدمی کامیاب ہو سکتا۔ اور تیسری چیز آخرت، صرف یہ دنیا ہی نہیں ہے بلکہ اس کے بعد ایک اور زمانہ آئے گا، ایک اور وقت آئے گا جس میں تمام مردوں کو زندہ کیا جائے گا، اور پھر ان کی زندگی بھر کی ساری فائل کھولی جائے گی، اس پوری فائل کا جائزہ لیا جائے گا، اور انسان کو خود بتا دیا جائے گا کہ تم نے اپنی پوری زندگی میں کیا عمل کیا، اور اس عمل کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوگا۔ یہ عام قانون ہے کہ آدمی کے اعمال کی بنیاد پر اس کا فیصلہ کیا جائے۔ اب اس کے بعد اللہ کا فضل ہوگا، اللہ کی مغفرت ہوگی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہوگی، یہ ساری چیزیں بعد میں ہوں گی، سب سے پہلے تو اعمال کا حساب ہوگا۔ اب اس کے بعد جس پر اللہ کا فضل ہو جائے، اللہ اپنی مرضی سے معاف کر دے، الگ بات ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے حق میں شفاعت کر دیں اور اللہ قبول کر لے، الگ بات ہے، لیکن سب سے پہلے بنیادی چیز یہ ہوگی کہ اعمال کا حساب کتاب ہوگا۔ اس لیے انسان کو اپنے اعمال کے بارے میں غافل نہیں رہنا چاہیے۔ تو آخرت اور نبوت اور توحید، ان چیزوں کا زیادہ تر زور کے ساتھ جو ذکر کیا گیا ہے وہ مکی سورتوں میں۔ اب یہ جو مکی سورت ہے سورہ اعراف، اس میں جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ 24 رکوع ہیں، اس میں 206 آیتیں، ابتدائی 10 آیتیں ہم نے پڑھی، آگے کی آیتوں میں، آگے کے رکوعوں میں گزشتہ پیغمبروں کے اور ان کی قوموں کے واقعات کسی کے تفصیل کے ساتھ
और किसी के मुख्तसर अंदाज में बयान किए गए, और सब के बारे में तीन बातें बड़ी अहमियत के साथ बताई गई हैं कि पैगंबर जब किसी कौम के पास आए तो उस कौम का बुनियादी मिजाज क्या था, बुनियादी ख़राबी क्या थी। तो तमाम अकवाम के सिलसिले में एक बात मुश्तरक है, वो ये है कि बुनियादी ख़राबी उनकी अकीदे तौहीद में थी। वो लोग अल्लाह को छोड़कर गैरों की इबादत करते थे, और कुछ कौमों के अंदर अखलाकी बिगाड़ भी था। जैसे लूत अलैहिस्सलाम की कौम का तज़किरा आया तो वो मर्दों से अपनी शहवत पूरी करते थे, शिर्क के अलावा ये अखलाकी बुराई भी थी। शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का तज़किरा आया तो शुएब अलैहिस्सलाम की कौम भी शिर्क के अलावा नाप तौल में कमी बेशी किया करती थी। नूह अलैहिस्सलाम की कौम का तज़किरा आया तो नूह अलैहिस्सलाम की कौम भी शिर्क के अलावा रास्तों में बैठकर लोगों के लोगों से छेड़छाड़ और उनके साथ बदअखलाकी और किसी के साथ लूट मार और सीधे रास्ते से रोकना, तो ये अखलाकी बुराइयाँ भी बास कौमों में थी। लेकिन एक बुनियादी बुराई ये थी कि ये सारी कौमें तौहीद को छोड़कर शिर्क में मुब्तला हो गई थीं। जो सात पैगंबरों का तज़किरा सूरह आराफ़ में है उसमें आदम अलैहिस्सलाम से आगाज़ किया गया है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तो चूंकि इब्तदाई आदमी हैं, इब्तदाई बशर हैं, इब्तदाई इंसान हैं, तो उनकी तख्लीक, फिर उनकी तख्लीक के ज़माने के बाद उनका जन्नत में रहना, इबलीस का ज़िक्र, मलाइका से उनका मुकाबला, फिर जन्नत में कब तक रहे, क्या उनसे लग्ज़िश हुई, किस तरह फिर वो जन्नत से निकाले गए, फिर किस तरह से दुनिया के अंदर उनके ज़रिए से अल्लाह ताला ने इंसानी ज़िंदगी को आबाद करने का आगाज़ किया। आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी एक छोटी सी लग्ज़िश का तौबा के ज़रिए से किस तरह से इजाला किया, फिर आदम अलैहिस्सलाम के ज़रिए से ये दुनिया कैसी फली फूली बढ़ती चली गई उसका ज़िक्र। उसके बाद नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है, आद का ज़िक्र है, समूद का ज़िक्र है। कौम आद के पास सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा गया था, कौम समूद के पास हूद अलैहिस्सलाम को भेजा गया था, फिर उसके बाद कौम लूत अलैहिस्सलाम का तज़किरा है, और फिर उसके बाद शुएब अलैहिस्सलाम का ज़िक्र है, और फिर उसके बाद तफसील के साथ मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़ियात का ज़िक्र। इन तमाम पैगम्बरों के अहवाल सूरह आराफ़ में बयान किए गए हैं, और इस सूरह आराफ़ को आराफ़ इसलिए भी कहा गया है कि इसमें आराफ़ का ज़िक्र है। एक रुकू वो भी है जिसमें अस्हाब आराफ़ का तज़किरा, और उसकी मुख्तसर तफसील ये है कि आराफ़ एक ऐसा मुकाम है जो जन्नत और जहन्नम के दरमियान में है। जब आमाल का फ़ैसला हो जाएगा तो जिनके आमाल का पल्ला भारी होगा वो जन्नत में जाएंगे, जिनके आमाल सालिहा का पल्ला हल्का होगा वो जहन्नम में जाएंगे। कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके आमाल नेक और बद बराबर बराबर होंगे, जब ये बराबर होंगे तो उनको ना जन्नत में भेजा जाएगा ना जहन्नम में भेजा जाएगा, कुछ वक्फ़े के लिए उनको आराफ़ पर छोड़ दिया जाएगा। आराफ़ की कैफियत ये होगी कि उनको वहाँ से जन्नत भी नज़र आएगी, जहन्नम भी नज़र आएगी। जन्नत के लोगों को देखेंगे तो अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, आरज़ू करेंगे कि ऐ अल्लाह हमारी मग़फ़िरत फरमा दे और हमको जन्नत में दाखिला अता फरमा दे, और जब जहन्नमियों के ऊपर उनकी नज़र पड़ेगी तो जहन्नमियों से और उनके उस जहन्नम के अज़ाब से अल्लाह की पनाह मांगेंगे, और एक अरसे तक जब तक कि अल्लाह को मंजूर होगा वो लोग वहाँ रहेंगे, बिलाखर उनकी दुआ कबूल हो जाएगी और उनको जन्नत में भेज दिया जाएगा। ये आराफ़ का तज़किरा चूँकि इसके अंदर है इसलिए इसको सूरह आराफ़ भी कहा जाता है। ये मुख्तसर सा खुलासा इस सूरत के सिलसिले में इसमें क्या क्या मज़ामीन है वो मैंने आपके सामने पेश किया। अब आइए आयात के ऊपर हम गौर करते हैं। अलिफ लाम मीम सौत, अलिफ लाम मीम सौत, ये चारों हरूफ अलग अलग पढ़े जाते हैं। अलिफ को अलिफ ही पढ़ा जाएगा, लाम को लाम ही पढ़ा जाएगा, मीम को मीम ही पढ़ा जाएगा,
और स्वात को स्वाति पढ़ा जाएगा, इसके ऊपर कोई एराब नहीं लगाएंगे, जैसे ज़बर ज़ेर पेश ये लगाए बगैर सिर्फ हरूफ को हरूफ के नाम से पढ़ा जाए, इसलिए इनको हरूफ मुक़त्तआत कहते हैं, अलग अलग पढ़े जाने वाले हरूफ। आप अलिफ लाम मीम से ही देखते हैं, फिर यासीन है, तौहा है, काफ हा ऐन सौद है, अलिफ लाम रौ है, और ऐसी मज़ीद आपको मिसालें मिलेंगी जिसमें इब्तदाए सूरत में हरूफ मुक़त्तआत मिलते हैं। इनको अलग अलग पढ़ा जाता है, इसका कोई तर्जुमा नहीं, इसके कोई मानी और मफहूम क़ुरान और हदीस से साबित भी नहीं है, इसलिए तमाम मुफस्सिरीन ने इसको तर्जुमे में भी वही हरूफ लिखे हैं, कोई तर्जुमा इसका नहीं किया। और ये बात डिक्लेयर कर दी गई है कि ये अल्लाह ताला ही को मालूम है कि इसका क्या मकसद है, इसका क्या मतलब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस सिलसिले में कोई बात हमको नहीं बतलाई है, इसलिए हरूफ मुक़त्तआत के सिलसिले में कुछ लोगों ने जो मुख्तलिफ बातें कही हैं वो सिर्फ़ उनके अपने सोच और उनकी अपनी अकल की दौड़ धूप के नतीजे में उन्होंने उसका नतीजा निकाला है, लेकिन वो कोई ऑथेंटिक नहीं है और वो कोई कुरान हदीस से साबित नहीं है, इसलिए इनको अलग अलग हरूफ ही रखना चाहिए, वैसे ही पढ़ना चाहिए। और अक्सर मुफस्सिरीन ने यह भी कहा है कि जिनके मानी और मतालिब में हमारे अकीदे और अमल का कोई हिस्सा नहीं है, उसके पीछे गैर ज़रूरी तहकीक करना और उसके नए नए माने मफहूम साबित करने की कोशिश करना ये गैर ज़रूरी है, तज़िए औक़ात, इसलिए उसको छोड़ दिया गया है। फिर भी बहुत सारे लोगों ने इसको बहुत सारी चीज़ों के लिए जो है मुनासिब समझा और एक बाज़ाब्ता नक्शा बना दिया गया हरूफ मुक़त्तआत का, और उसके ऊपर लिख दिया गया कि दुकान और मकान की बरकत के लिए आप देखेंगे कई जगह ये नक्शे लगे रहते हैं, ये कोई ऑथेंटिक नहीं है। दुकान और मकान की बरकत के लिए आमाल सालिहा ज़रूरी है, सिर्फ नक्शे लगाने से बरकत वगैरह हासिल नहीं होती, ये एक अलग मसला है, उसमें अगर मैं जाऊँगा तो बहुत टाइम लग जाएगा। मुख्तसर बात इतनी समझ लीजिए कि हरूफ मुक़त्तआत हैं, अलग अलग पढ़े जाते हैं। किताब उन उन्ज़िला इलैका फला यकुन फी सदरिक हरज मिन्हु लितुन्ज़िर बिही वज़िक्रा लिल्मुमिनीन, ये किताब है जो आपके पास इसलिए भेजी गई है कि आप इसके ज़रिए से डराएँ, सो आपके दिल में ज़री बराबर भी तंगी नहीं होनी चाहिए, और ये ईमान वालों के लिए नसीहत है। नसीहत करने की भी चीज़ है, हासिल करने की भी चीज़। एक आदमी दूसरे को जो बोलता है वो नसीहत की गई और दूसरे ने उसको कबूल किया, मान लिया। मान लेना तो एक थ्योरिटिकल बात है, मानने के बाद उसको अपने अमल में लेकर आना। किसी ने नसीहत की कि बेटा नमाज पढ़ो, बाप ने बेटे को नसीहत की कि बेटा नमाज पढ़ो, बेटे ने मान लिया, हाँ अब्बा नमाज पढ़ना चाहिए मैं पढ़ूँ, अब्बा ने कहा, बेटे ने मान लिया, नमाज का वक्त हो गया, तो अब क्या होना चाहिए? नमाज पढ़नी चाहिए। बोलने वाले ने बोल दिया, सुनने वाले ने सुनकर इकरार कर लिया, लेकिन जब वक्त आया अमल का तो नमाज नहीं पढ़ रहा है, तो ये कोई मानना नहीं हुआ, ये कोई मानना नहीं हुआ। आज पूरे मुसलमानों का यही हाल है, मानते समय नसीहतें बहुत हो रही हैं, आमाल के सिलसिले में वाज़, नसीहत, इबरत, एक दूसरे को बड़ी तलकीन, सोशल मीडिया के ज़रिए, खुतबात के ज़रिए, दरसों के ज़रिए, ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग्स के ज़रिए, उलमा के ज़रिए बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन जब अमल का वक्त आ रहा है तो सिवाए चंद लोगों के ज़्यादातर लोग अमल नहीं कर पा रहे हैं, जिसका नतीजा ये है कि आमाल सालिहा के जो समरात सामने होना चाहिए वो नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया कि आपके ऊपर ये किताब जो नाजिल की गई है ये इसलिए है कि इसके ज़रिए से आप लोगों को डराएं, इसमें मोमिनीन के लिए नसीहत है, और आप तंग दिल नहीं होना चाहिए। ये तंग दिल नहीं होना चाहिए का मतलब क्या है? देखिए, इस सूरत के नुज़ूल का एक ज़माना वो है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में 13 साल तक मुसलसल मुशरिकीन मक्का को दावत देते रहे,
यह हिजरत से पहले का आखिरी ज़माना है जब यह सूरत नाज़िल हुई, इसलिए इसमें अक्सर पैगंबरों के वाक़यात हैं और मुशरिकीन मक्का को इन आयतों के ज़रिए से पूरी तरह झिंझोड़ झिंझोड़ के रख दिया गया कि देखो पहले के साबिका अकवाम के ऊपर जो अल्लाह का अज़ाब आया नाफरमानी के नतीजे में, उसके ऊपर गौर करो, और अब तुम्हारे पास पैगंबर आ चुके हैं, तुम भी अगर अल्लाह के पैगंबर की बात को नहीं मानोगे तो इसी तरह का अज़ाब तुम्हारे ऊपर भी आएगा, आ सकता है नहीं आएगा, झिझोड़ के रख दिया गया। लेकिन उन्होंने मानने के लिए कोई अपनी मर्ज़ी ज़ाहिर नहीं की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमा कर गए, फिर उसके बाद जिहादों का आगाज़ हुआ और मुशरिकीन मक्का के ऊपर जो अज़ाब आया वो मुसलमानों के हाथों कत्ल किए जाने के अंदाज़ में आया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिरासत के बाद कोई आसमानी अज़ाब ज़्यादा नहीं आया, जैसे आद पर, समूद पर, नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर डूबने का अज़ाब, जलजले का अज़ाब, चिंगाड़ का अज़ाब, फील अस्हाब फील के ऊपर परिंदों का अज़ाब, ऐसे अज़ाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिअसत के बाद नहीं आए। और सूरह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो 26वें पारे में उसकी तफसीर में लिखा गया है कि सूरह मुहम्मद को सूरह क़िताल भी कहा जाता है, और उसमें एक उसूल बतला दिया गया है। अब हम लोग जो बद्दुआएं कर लेते बैठे रहते ना, अल्लाह मियाँ इसको हलाक कर दे, उसको हलाक कर दे, जैसे आसमान से परिंदे नाजिल हुए, काबतुल्ला की हिफाजत हुई, ऐसी बाबरी मस्जिद की हिफाजत कर दे, ऐसी दूसरी मस्जिदों की हिफाजत कर दे, वगैरह वगैरह वगैरह। अब ये सब हमारे दिल के बहलाने की बात है, असल बात यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत के बाद काफिरों पर अज़ाब की शक्ल ये है कि मुसलमानों के हाथों से उनको कत्ल किया जाना है, और ये उस वक्त होगा जब हम जिहाद करेंगे। ये बहुत अहम बात है, इसके ऊपर हमारा कोई नज़रिया ही नहीं है, नज़र भी नहीं है। अब हम जो है परसों से यही बद्दुआएं कर लेते बैठे हुए हैं खाली, पहले हमको इकदाम करना है, उसके बाद दुआ करना है, उसके बाद अल्लाह की मदद आती है। खैर, तो असल बात क्या है, लितुन्ज़िरु बिही ज़िक्रा व ज़िक्रा लिल्मुमिनीन, इस किताब के ज़रिए से आप लोगों को डराइए और मोमिनीन के लिए इसमें नसीहत है। इत्तबिउ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मुसलमानों को हुक्म दिया गया है कि आपके रब की तरफ से जो कुछ नाजिल किया जा रहा है इसकी इत्तबा कीजिए। वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, अल्लाह को छोड़कर दूसरे रफ़ीकों की इत्तबा मत कीजिए। क़लीलम मा तज़क्करून, बहुत कम लोग हैं जो इस नसीहत को मानते हैं। क़लीलम मा तज़क्करून, बहुत कम लोग नसीहत को कबूल करते हैं। इसी तरह के अल्फाज कुरान में और भी कई जगह आए हैं, बहुत कम लोग शुक्र अदा करते हैं, बहुत कम लोग नसीहत कबूल करते हैं, बहुत कम लोग ईमान लाते हैं, बहुत कम लोग अकल रखते हैं। तो ये अंदाज़े बयान बता रहा है कि अल्लाह के नेक बंदों की तादाद हमेशा कम रहती है, वो माइनॉरिटी में रहती है। हम लोगों की आदत क्या है, सब लोग एज कर रहे हैं ना भाई, मैं करा तो क्या हुआ, अरे सब यही कर रहे हैं भाई। अब देखिए पूरे लोग, क्या आलिम क्या जाहिल, क्या नेक क्या बद, बहुत से कामों में हम यही सोचते हैं कि सब लोग एज कर रहे हैं तो मैं करा तो क्या हुआ। नहीं, क़लीलम मा तज़क्करून, बहुत कम लोग हैं जो नसीहत कबूल करते हैं। एक मरतबे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने दौरे पर जा रहे थे, रास्ते में एक बद्दू मिला जंगल में, अल्लाह से दुआ करा, ए अल्लाह अपने थोड़े बंदों में मुझे भी शामिल फरमा दे, ए अल्लाह अपने थोड़े बंदों में मुझे भी शामिल फरमा दे, ए अल्लाह अपने थोड़े बंदों में मुझे भी शामिल फरमा दे। हज़रत उमर को अजीब दिखा, थोड़े बंदों में शामिल करने का क्या मतलब है, कैसी अजीब दुआ कर रहा है इन्हें। ठहर गए वहाँ पर, दुआ ख़त्म हुई, पूछे थोड़े बंदों में शामिल कर दे क्या मतलब है मियाँ तेरा। तो कहा, अमरुल मोमिनीन, क्या आपने कुरान नहीं पढ़ी, कुरान में अल्लाह ताला फरमाते क़लीलम मा तज़क्करून, क़लीलम मा तशकुरून, क़लीलम मा युमिनून, बहुत थोड़े लोग ईमान लाते हैं, थोड़े लोग शुक्र अदा करते हैं, थोड़े लोग नसीहत कबूल करते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि उन थोड़े लोगों में अल्लाह ताला मुझे भी शामिल फरमा दे। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत मुतासिर हुए और रोने लगे, कहने लगे कि मुझे मालूम नहीं था कि मेरी रियाया में
ऐसे ऐसे बड़े आलिम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं जिसकी तरफ हमारी नज़र नहीं गई, और तुम ये सोच रहे हो कि थोड़े लोगों में तुम्हारा शुमार हो जाए। वकम मिन क़रियतिन अहलकनाहा फजाअहा बअसुना बयातन अव हुम क़ाइलून। अब अल्लाह ताला इस इन आयात के ज़रिए से नाफरमानों को तंबीह कर रहे हैं, बहुत से बस्तियों को हमने तबाह कर दिया। वकम मिन क़रियतिन अहलकनाहा फजाअहा बअसुना बयातन अव हुम क़ाइलून। जब हमारा अज़ाब उनके ऊपर आया तो रात के वक्त या दिन में दोपहर के वक्त जबकि वो आराम करते थे। आदमी जब रिलैक्स होता है तो बहुत इत्मीनान से रहता है, और अल्लाह का अज़ाब ऐसी हालत में आता है, उसकी बड़ी तफसीलात हैं। फ़मा काना दअवाहुम इज़ जाअहुम बअसुना इल्ला अन क़ालू इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन। और एक बात हकीकत है कि जब अल्लाह का अज़ाब आ जाता है, अल्लाह की पकड़ में जब कौम आती है, तो कौम को ये मानना ही पड़ता है कि ज़ालिम तो हम ही हैं, हम ही गुनाहगार हैं, कसूर हमारा ही है। लेकिन अब वक्त हाथ से निकल चुका है, उस वक्त मानने से कुछ हासिल होने वाला नहीं है। फ़लनसअलन्नल्लज़ीना उर्सिला इलैहिम वलनसअलन्नल्मुर्सलीन। बेशक हम ज़रूर पूछेंगे जिनके पास पैगंबर भेजे गए थे, और हम पैगंबरों से भी ज़रूर पूछेंगे। उम्मतों से भी अल्लाह ताला सवाल करेंगे, पैगंबरों से भी अल्लाह ताला सवाल करेंगे, और दोनों से सवाल जवाब का ये सेशन होगा अल्लाह के पास, उसके बाद फैसला किया जाएगा। हम अभी मुलाजिमीन की बात चल रही थी, मुलाजिमीन है तो हुकूमत उनसे सवाल करती है, हर मुलाजिम जवाब दे हैं हुकूमत के सामने और आवाम के सामने कि तुमने अपनी ज़िम्मेदारी कहाँ तक पूरी की। इंस्पेक्शंस वगैरह जब होते हैं ऑफिसों में तो पूरी तैयारी की जाती है, सारे इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स कंप्लीट कर लिए जाते हैं, हिसाब किताब ठीक ठाक कर लिया जाता है, रसीदें पूरी बना ली जाती हैं, अकाउंट सही कर लिए जाते हैं, जो जो रिकॉर्ड्स देखने का डर है वो सब सही कर लिया जाता है। इसके बावजूद भी जब इंस्पेक्शन होता है, जब ऑडिट होती है, बराबर कुछ ना कुछ कोर्री पड़ती है, कुछ ना कुछ क्वेश्चंस रेज करके जाते हैं, और उन्हीं एक दो क्वेश्चंस के ऊपर सारे मुलाजिमीन, सारा महकमा, सारा दफ्तर, बड़े ऑफिसर से लेकर छोटे सबॉर्डिनेट तक सारे सारे परेशान रहते हैं कि भाई इसका क्या जवाब देना चाहिए। दुनिया में एक छोटे से सवाल जवाब को हम फेस करने के लिए कितनी तैयारी करते हैं, हमने देखा है अपनी आँखों से। जब इंस्पेक्शन का वक्त आता है तो लोग कई कई दिनों तक ऑफिस में ही पड़े रहते हैं, रात दिन पड़े रहते हैं, उन्हें भाई इंस्पेक्शन है, खाने की फिक्र नहीं, घर की फिक्र नहीं, काम काज सब छोड़ दिया है, बस ऑफिस में पड़े। अब अल्लाह के पास हिसाब देना है तो उसकी हम कितनी फिक्र कर रहे हैं, क्या है हमारी सोच, क्या है हमारे रात और दिन के मामूलात, क्या हम अल्लाह के सामने हिसाब पैगंबरों से हमारे बारे में और हमसे पैगंबरों की दावत के बारे में पूछा जाएगा, और दोनों आमने सामने होंगे। बुलाओ मैं अभी मुकाबला करा देता हूँ, बोलते नहीं लड़ाई भी तो, कोई किसी के बारे में कुछ बोल दिया, अभी बुलाओ मुकाबला करा दे, दोनों को आमने सामने खड़ा करके, नहीं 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 मैं ऐसा नहीं बोला, नहीं मैं मेरा मतलब ये नहीं था, हर कोई अपनी सफाई पेश करने जाता है। पैगंबर भी होंगे, उम्मतें भी होंगी, नबी के अल्लाह ताला खुद जो है दोनों के दरमियान में मुकाबला करा देंगे। फलनसअलन्नल्लज़ीना उर्सिला इलैहिम वलनसअलन्नल्मुर्सलीन فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كَانُوا وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ। फिर हम चूंकि पूरी खबर रखते हैं उनके रूबरू बयान कर देंगे और हम कुछ बेखबर न थे। और ये ऐसा मुकाबला नहीं होगा कि सामने वाले को मालूम नहीं है, ऐसा नहीं है, अल्लाह ताला को तो सब मालूम है, अल्लाह ताला आज भी हर चीज़ से वाकिफ़ है और क़्यामत के दिन भी पूरी तरह से वाकिफ़ होंगे। तो अल्लाह की वाकिफियत के सामने ये मुकाबला किया जाएगा। والوزن يومئذ الحق, और फिर मीज़ान भी कायम की जाएगी, तराजू में डालकर तोला जाएगा। فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون, और जिस शख्स का पल्ला ईमान का और आमाल का भारी होगा वो कामयाब होगा। ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون, और जिस शख्स का पल्ला हल्का होगा फुस सो वो लोग होंगे जिन्होंने अपना नुकसान खुद कर लिया। हर चीज़ की जिम्मेदारी आदमी के ऊपर है कि वो खुद हिदायत का तलबगार है तो हिदायत दी जाएगी,
वो खुद नेकियों का खूगर है तो नेकियों की तौफीक उसको दी जाएगी, अगर वो खुद हक का तलबगार नहीं है तो उसको हक से महरूम रखा जाएगा, ईमान से महरूम रखा जाएगा। वो आमाल सालिहा का खूगर नहीं है, तलबगार नहीं है, खुद से ही नहीं करना चाहता है तो उसको आमाल से रोक कर रखा जाएगा। तो वहाँ पर उसको खुद पता चलेगा अल्लज़ीन खसिरू अनफुसहुम, हमने खुद अपना नुकसान किया है, बिमा कानू बी आयातिना यज़लिमून, इसलिए कि हमने खुद अल्लाह की आयतों की हक तलफी की, उसका हक अदा नहीं किया। वलक़द मक्कन्नाकुम फिल अर्ध वजअलना लकुम फीहा मआयिश, बहुत ख़ास लफ्ज़ है मआयिश, मआयिश का तर्जुमा तो इतना कर दिया गया है कि सामान ज़िंदगी अल्लाह ने अता कर दी, और ये सामान्य ज़िंदगी है आराम की ज़िंदगी गुजारने के लिए, जिसको हम दूसरे अल्फाज में ऐश करने के लिए भी कहते हैं, उसी से है माइश, सामान्य ऐश अल्लाह ने फराहम कर दिए। आज आदमी का जितना लाइफ स्टैंडर्ड है उस लाइफ स्टैंडर्ड के हिसाब से वो अपना ऐश का आराम का सामान जमा कर रहा है, उससे आराम उठा रहा है, फ़ायदा उठा रहा है, उसी की तरफ जिक्र है। वजअलना लकुम फीहा मआयिश, हमने तुमको ज़मीन में रहने के लिए मकान भी दिया और उसके अंदर ऐश का सामान भी दिया। क़लीलम मा तशकुरून, वही अल्फाज हैं, बहुत कम लोग हैं तुम में जो शुक्र अदा करते हैं। तो ये नसीहत की बातें हैं, और इसमें आप देखिए अहकाम कुछ भी नहीं है, वही उसलू है जो मक्की सूरतों का होता है, और पूरी सूरत इसी तरह से, और दरमियान में पैगम्बरों के वाक़ियात हैं, और इसमें चूँकि इब्तिदा में आदम अलैहिस्सलाम का वाक़िया है तो ये एक ऐसी सूरत है जिसमें अक्सर जगह अल्लाह ताला ने या बनी आदम से मुखातिब किया। बहुत सी आयतें आपको इस सूरत में से मिलेंगी जिसमें या बनी आदम खुदू ज़ीनतकुम इंद कुल्ली मस्जिद, इस तरह की आयतें आपको मिलेंगी। बनी आदम, आदम के बेटों से मुखातिब किया अल्लाह ताला, इससे क्या मालूम होता है कि कुरान तमाम इंसानों के लिए, आदम की पूरी औलाद के लिए कुरान है, आदम की पूरी औलाद के लिए हिदायत है, आदम की पूरी औलाद इस बात की जो है मुतकाजी है, उसका हक है कि वो अपने रब को पहचाने। कोई अगर अल्लाह को नहीं पहचान रहा है, कोई अल्लाह को छोड़कर दूसरों की इबादत कर रहा है, तो हम ये नहीं कह सकते कि इसके वास्ते कुरान नहीं है, इसके वास्ते उसका खुदा अलग है, हमारा खुदा अलग है, उसका मज़हब अलग है, हमारा मज़हब अलग है। ये ज़ाहरी एतबार से तो हो सकता है, लेकिन हकीकी एतबार से सबका मज़हब एक होना है, सबका खुदा एक है, और सब के लिए कुरान मजीद नाजिल किया गया है। अल्लाह ताला हम सबको कुरान मजीद को सही तौर पर पढ़ने, समझने, अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।